भारत के 3 ऐसे ट्रैक्टर जिन्हें आप ट्रॉली के काम में नहीं चला सकते और अगर फिर भी चलाया तो ये ट्रैक्टर बीच से टूट जाएंगे। नंबर 1 पर है सोनालिका। पुराने सोनालिका ट्रैक्टर ट्रॉली के काम में जल्दी जवाब दे देते हैं, भारी लोड में इंजन दम छोड़ देता है। नंबर 2 पर है महिंद्रा के छोटे HP मॉडल। छोटे HP वाले महिंद्रा ट्रैक्टर खेती में ठीक हैं, लेकिन ट्रॉली के लिए कमजोर पड़ जाते हैं। लास्ट वाले ट्रैक्टर को देखने से पहले माँ के लिए तो सब लाइक करते हैं, देखते हैं आज पापा के लिए कौन कौन वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करता है। नंबर 3 पर है आइसर। आइसर के पुराने ट्रैक्टर पावर कम होने की वजह से चढ़ाई और खराब रास्तों पर दिक्कत ज्यादा आती है।